यस, वेलकम टू डिफेंस एग्जाम मास्टर एंड ग्रुप डिस्कशन बाय डिफेंस एग्जाम मास्टर। आप सभी का स्वागत है वापस से। हम लोग डिस्कस कर रहे थे सोशल मीडिया, उसका इम्पैक्ट क्या अच्छा है क्या बुरा है, क्या कंटेंट क्रिएशन जो हो रहा है वो हमारे लिए लाभदायक है या हमारे लिए उसका खतरा है, क्या लोगों की क्रिएटिविटी जस्टिफाई हो पाती है और क्या प्रोज एंड कॉन्स है, उसके बारे में हम डिस्कशन कर रहे थे। इसका पूरा एक जो वो आपको मिलेगा टॉपिक का, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में टॉपिक मिल जाएगा आपको कि इस चीज़ पे हमने बातें करी। आई बटन में पुरानी वाली वीडियो मिल जाएगी, वो देख लेना। सो वी विल नाउ अगेन रीस्टार्ट एंड रक्षित वॉज लीडिंग द कन्वर्सेशन। रक्षित प्लीज स्टार्ट। यस सर, सो आई वाज टेलिंग अबाउट द ब्रेन वॉशिंग दैट इज डन बाय सम ऑफ द यूट्यूबर्स एंड सम ऑफ द सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स, एंड आई वाज गिविंग एग्जांपल ऑफ फेमस यूट्यूबर कॉल्ड ध्रुव राठी, लाइक आर चीफ मिनिस्टर ऑफ दिल्ली वर जस्ट अरेस्टेड, एंड सो ही हैज जस्ट प्रोटेक्टेड दैट पर्टिकुलर पार्टी ओनली. दिस इट वाज लाइक ही हैज बीन फंडेड बाय सम ऑफ द पार्टी, सो दैट वाज काइंड ऑफ ब्रेन वॉशिंग सम ऑफ द यूट्यूबर्स हैज डन. But there is one more very biggest pro of social media is, like for example, if my suppose my friend is there who is from tier 3 college and he wants to study from any tier 1 college students. So there are many of the IITian teachers who are the professor in IITs. They give us a platform on social media that you can, okay, now you are not able to make a conversation with the good teacher, so you can join Right, social media right, Rakshit. where there are. Right, you have like you have talk about the Dhruv Rathi, but the topic he's the Dhruv Rathi is talking on in the current news. So everyone has his own opinion about the like about the Kejriwal case, and so basically, wait a second. Anything else? Yeah. Yeah, sure. But, So yeah, if you Ankit fall, tried to if you saying fall. that the everyone has their own opinion about the every media influencer or the social media influencer. No one can talk about or no one can say that this specific influencer is being brainwashing us. So everyone have their own opinions. Like I just watched the social media because the facts and figures they told me. So I reach various social media. I consume the matter the facts they are producing, and then I use my brain to decide what is good or what is bad. So there is nothing, there is no one who is brainwashing us. We are in the 21st century of the India, 21st century of the world. We are now educated people, not in the past people like that. So we are able to guide, we are able to decide who is brainwashing us, who are the teaching us, or who are the misguiding us. So let's be specific. There are the few points. Yes, like you have said, we Yeah. are the ones who have to decide who is the good, who is bad. But the, so we have to set a particular age group, like who should use the social media. Like there are other small childrens, like about 10 to 18 years, who are using social media and are also misguided with the wrong information. So I think we should set a particular age group. A particular age group, I guess. I would like to add So few. if you are talking, The pointer is ki, yes, all of us are on social media. All of us consume content on Instagram, whether it is via Reels, whether it is via YouTube Shorts. But it is our inner conscience that tells us ki, yes, this is the content that I should be consuming. As you, all of you might agree on this point, ki lot many vlogging channels are there. But these vloggers and vlogging channels are doing no good to the youth. Because when the youth consume content, they bring nothing to the table. These guys bring nothing to the table. They just show their lifestyle. And it creates a lot of inferiority complex. Oh, wow, these guys are driving these kind of cars, bikes, and lifestyle they are living. And then youth girls got depressed. So, what my personal opinion is, as someone who has been connecting with this domain, we should do some due diligence ki whether the information being provided by that person on the social media platform is correct or not. We should not blindly follow anyone. We should respect our own time. And we should consume the content that not only help us in bringing a value to our life, but also helping us in securing a better career and a better future. So time is of very great essence in everyone's life. So limiting the social media uses can help us a lot in many productive ways, as rightly said by someone who previously mentioned, because of the phone usage, because of the social media, we have disconnected ourselves from the
actual reality of life. We are more of the time, most of the time, people are like engaged to the like they are using the cell phone and then doing nothing. No physical activity is being done. No sports and games are being played by the youth. They are just playing on the BGMI and then other games. I'm not aware, but yes, they're wasting their time. So that should not be the case. Youth has to do some due diligence. They should use their brains. What kind of content, what kind of people, what sort of platform they should use. Then only we can consider ki yes, social media is a good thing for us. Yes, it is a good thing, but if used in a systematic manner. Yes, sir. Rightly told by sir that social media itself is a good platform if we implement it in a great manner. Then we can also make a routine of it and how much we can use. Right, Dadi, like sir said. Bolo, bolo, like keep... sir said, yes. Social media is a great platform for learning and all. But social media is now increasing with the breeding ground for cyberbullying and harassment. Like there is a one of my friend who got cyber scammed by a scammer as she has posted a photo of a website which has scammed. Like I don't know the correct, but it also like social media also increased with the scammers. Like many people have got scammed and yes, I agree with Manshu. As he mentioned that the cyberbullying is one of the major problems we are facing. That in each and every day we got the such messages, email that you won the ₹7,000, ₹10,000 from the Rummy or something like that. This type of things also like it is dangerous for us. And the second thing also I would like to mention that the addiction and the distraction, like as everyone saying about the which we can build the career on the social with the help of the social media, like as I earlier Daji mentioned that about the Khan Global Defense Academy and many academies. But if we are doing study and after we get bored after some time, at that moment we just like go to the direct reel and by the scrolling we scroll more than 1 to 2 hours, and then after we get to know ki we are wasted too much time. This type of things which we have to avoid, and we have to use social media in a better manner. Hello everyone. Yeah, I would like to add a point here. Like most of the people in India are in average using social media for around more than 4 hours, 30 minutes. And it is creating a very bad situation for their mental health. And some users are also using it for around 8 hours, 9 hours in a day. And in the average, if we find it is more than 1/6 part of our day. And like because of this, our attention span of focusing on one thing has reduced drastically. And many of the people have reduced or declined reading books or newspaper in their day-to-day lives. I would like to add a point in it that as an individual, we must be precise enough that what content we need to consume. As in many of these social media platforms, such as if we take as Instagram, there is nothing like what we have to watch. They give content according to them and we scroll it up and down. And in most of the cases, the social media platform are like that only. Some of the exceptions are like YouTube, in which we search what we have to watch. And in it also, we get recommendation from that from the videos and we click onto the next video. And if we get it excited and we forgot that what content we have come to consume and we get distracted from this, and after some time we get to acknowledge that we get misled by ourselves and the content which we have come to consume are not we have not consumed like. I would like to add one point that we can use to... there are certain apps which we can please speak part. Don't be a mom speaker, please speak. Yeah, I
I definitely after listening agree with all of my fellow members that social media is unwanted thing. Social media is an unwanted loop which we getting deeper into deeper. And when we time when the time we realize it, the time passes very far. So we can't go back that time and we can't change that thing. But in the upcoming time, we can make some rules for ourselves. We can make some small targets for ourselves, so we can achieve that target, and we can our reschedule of our life cycles. So let me be very specific. So there, as I earlier said, every pros comes with the cons. So if I talk about the pros, there are the various sectors which social media helps us a lot. First I talk about the education sector. Education in so the social media waves come from the COVID-19. Past COVID-19, before COVID-19, we doesn't know about the social media. Our lives go smoothly. We doesn't use a phone that much. We doesn't use Instagram that much. Even that the real thing, the other things which not being impacted our life in that much ratio. So the education sector I believe the education sector go, education percentage is grown, but the distraction is also grown by time. Secondly, if I talk about the health sector is also basically I think bhai unmute ho gaya, mute ho gaya tu. Sorry, Manshu, I disagree from your point that social media was not there before COVID-19. It was there, it was not there in the rural areas, but it was already there in the urban areas too. And to overcome the addiction of social media, we need to see the algorithms. What algorithms they are going to they're going to use on the people. Means if you see any particular content, for example, if you see army content, algorithm will going to show you only the army content. So it's kind of algorithm they have used. As per the many of the models they have used to build that particular complex algorithm, so that it will going to show the particular listed things that you have already faced. So I think that kind of you have to see the behavior of the algorithm to overcome the addiction. That's the personal thing that I mentioned. After listening from all the points from all of you, I want to conclude that social media can be a both blessing or a curse for a society. On the other hand, social media can unite people, encourage to exchange information, concept, knowledge between each other. Even they are making social media also making careers for like big educational creators and big content creators. But social media also a big platform for fake news and false information. And also it's got it's a thing of addictive thing. So social media users need to be balanced and responsible, taking into account both the advantage and taking account that they are both advantage and disadvantage. So we can make sure that social media continues to improve our lives in the world. So we need to use our brain to use the social media properly. Yes, I would like to add a few pointers here, and then my suggestions would be yes, it is good and it is bad as well, but it is our inner conscience and that will tell us in what manner and how much way it can be used. But it would be more fruitful if we use it in our own benefit and then contributing towards a better society. There are good things always, there are bad things always, but as someone who belongs to the youth, so I would be personally using it for my benefit only and improving my life rather than wasting time. So there has to be a balance among the uses, among the consumption, among the creation. Then only it will be able to help us out in bringing out the better outcome for this platform that we know as social media. Yeah, but through social media, we got a chance to break some of the taboo topics that we are afraid to discuss in the public. For example, there's a topic called pornography is there, but some of the YouTube channels or some of the influencers in India, now they are getting these taboo topics on the social media platforms. Means because these are the topics which we used to discuss in the ancient times. But due to some of the Western cultures, we are now ashamed to discuss on these topics. But this is a topic that shows the traditions and most of the traditional things that we have already followed in the ancient times. So I think that also
allow some of the influencers to make the things back from the history. Yes, Rakshit, rightly said by you. Obviously, it has helped us a lot, but I think we should not deviate from the topic because Ankit has already concluded. I added a few pointers to the conclusion. Because when the conclusion is being done, you should not stress it further. Because every group discussion has to conclude at some point or other. ठीक है तेरा पॉइंट अच्छा था लाइक बॉयज लेट्स टॉक अबाउट द फीडबैक नाउ ओके इट वाज अ गुड शो थैंक यू सो मच बढ़िया था आज का मजा मजा आया बाकी बच्चे भी काफी सारे थे एंड देन बहुत सारे लोग ऐसे थे मैं पर्सनली चैट में आई वाज टेलिंग यू गाइज टू प्लीज स्पीक एंड बच्चे बोल नहीं रहे बहुत सारे ठीक है मुझे नहीं लगा कि कुछ बच्चों को अगर मैं छोड़ दूँ अंकित ने पार्टिसिपेट नहीं किया ही इज ट्रेवलिंग होम एक बच्चा है 9XX2MU आई डोंट नो व्हाट योर नेम इज बडी बट यू नेवर स्पोक अभी से एक अच्छा बोला वैभव ने पार्टिसिपेट श्रीनाथ गुड सो यार गुड कम्युनिकेशन वेरी नाइस विशाल बोला था विशाल विशाल तूने बोला था कुछ माइक ही काम नहीं कर रहा है इसका ओके अंकित ये क्या कहते हैं अभिषेक सनी स्पोक आकाश नहीं बोला हिमांशु ने अच्छा बोला रक्षित बोलता है ठीक अंकित ने भी बोला एंड देन दाजी एंड मी ऑल्सो पार्टिसिपेटेड सो हूएवर वाज नॉट स्पीकिंग गाइस आई वुड टेल यू कि यार पढ़ाई कर लो और अपने आप पे काम कर लो जो नहीं बोल रहे थे क्योंकि वहाँ पे इतना मौका यहाँ पे तुम्हें मिल रहा है वहाँ इतना मौका नहीं मिलेगा वहाँ लड़के आएंगे रिपीटर और चीते ठीक है तो यू विल बी इन सीरियस ट्रबल इफ़ यू आर नॉट एबल टू स्पीक देयर गेटिंग माई पॉइंट हाँ या ना ये yes, तो जो बच्चा बोल रहा है वो तो अपना मतलब सेफ जोन में है जो बच्चा नहीं बोल पा रहा है तो वो ये देखे कि यार क्या दिक्कत आ रही है मेरे साथ पुरानी प्लेलिस्ट मैंने आप लोगों को शेयर करी है जो भी बच्चे इस वीडियो को मेरे को बाद में देखेंगे मैं उन सब बच्चों को ये बोलूंगा प्लीज डू चेक आउट माय ओल्ड लेक्चर्स ऑफ ग्रुप डिस्कशन आपको काफी सारे इनपुट्स मिल जाएंगे ग्रुप डायनेमिक्स कैसे काम करता है बहुत सारे बच्चे उस चीज को यहाँ पे लाइव इंप्लीमेंट करते हैं जब कोई दूसरा स्पीकर बोल रहा है तो शांत रहना है किसी की बात को काटेगा नहीं कोई बीच में गिव द प्रॉपर रिस्पेक्ट बी एक्टिव लिसनर दीज आर द फ्यू ग्रुप डायनेमिक्स की चीजें जो आपको याद रखनी चाहिए जीडी वाले जो डे वन के जो जीडी होते हैं वहाँ पे आपको हेल्प होगी और स्टेज वन के जीडी में भी हेल्प होगी सबके पास मैंने अपने डूज भेजे हैं एसएसबी की स्क्रीनिंग वाले वो देख लेना वहाँ से काफ़ी हेल्प हो जाएगी तुम लोगों को इफ़ एनी वन ऑफ यू वॉन्ट टू ज्वाइन मी इन द बैच कि सर सिस्टम से तैयारी करनी है तो मेरे को बता देना पर्सनली डीएम करके ठीक है तो अच्छा बोले फैक्ट एंड फिगर्स कुछ बच्चों ने फैक्ट एंड फिगर मारा बढ़िया बोला एक्चुअल एग्जाम्पल्स के साथ आप अगर बोल रहे हो तो बढ़िया बात है आई वॉन्ट हैव अ कंक्लूजन पॉइंट कंक्लूजन वही है कि यार कंक्लूजन पॉइंट यही है कि बैलेंस बनना चाहिए हर चीज़ का है ना हर चीज़ का पॉजिटिव है तो हर चीज़ का नेगेटिव भी है अब ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप बैलेंस आउट कैसे कर रहे हो चीज़ों को हाउ यू आर बैलेंसिंग आउट द स्टफ है ना पॉजिटिव है तो नेगेटिव भी है बच्चों है ना हम लोग यहाँ पे ग्रुप डिस्कशन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तुम सब बच्चे यहाँ पे आके ग्रुप डिस्कशन में पार्टिसिपेट कर रहे हो एसएसबी की तैयारी कर रहे हो मेरे साथ सोशल मीडिया का यूज़ करके और ऐसे भी बच्चे हैं जो यूट्यूब पे रैंडमली प्रोफाइल स्क्रॉल कर रहे हैं लड़कियों के है ना इंस्टाग्राम पे स्टॉक करने में लगे हुए ऐसी भी जनता है गेटिंग माई पॉइंट तो ये आदमी की साइकी और आदमी की मानसिकता पर निर्भर करता है कि वो कैसे यूज करता है सोशल मीडिया का मैं इंस्टाग्राम को अपना ब्रांड बिल्ड करने के लिए अपनी कोचिंग को स्केल करने के लिए तुम लोगों से ज्यादा कम्युनिकेट करने के लिए इंस्टाग्राम पे लाइव जाता हूँ तो बात करता हूँ यूट्यूब पे ग्रुप डिस्कशन करता हूँ ऑफिसर्स के पॉडकास्ट करता हूँ तो मैं उसको सोशल मीडिया को वैसे यूज करता हूँ कि बच्चों को फायदा हो मेरा अपना तरीका है यूज करने का मैं कंज्यूम भी करता हूँ मैं क्रिएट भी करता हूँ मैं क्रिएटर एज वेल एज कंज्यूमर समझ रहे हो और आप लोग आई थिंक सब लोग मुझे यूट्यूब के माध्यम से ही जानते हो है ना कहीं मेरे से जुड़े हो तो यूट्यूब वगैरह के या कहीं ना कहीं सोशल मीडिया से ही जुड़े हो मेरे से सही बात है या गलत बात है बताओ ऑल ऑफ यू नो मी वाया सोशल मीडिया ओनली सो फॉर मी इट इज अ गुड थिंग बट समटाइम इट इज अ बैड थिंग फॉर मी कोई मेरे वीडियो के नीचे उल्टा सीधा कमेंट कर देते हैं कभी कभी लोग वो मुझे डिलीट करना पड़ता है क्योंकि लोगों को अच्छी चीजें पसंद नहीं आती ना कभी कभी तो प्रो है तो कॉन्स भी है बैलेंस आउट करनी है चीजें आपको है ना इस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में बेटा मैं अगर बात करूं तुम्हारे पास इतना कुछ है बोलने को आज के जमाने में इतना कुछ है ना बहुत अच्छा बोल सकते हो तुम लोग थोड़ा सा और रिसर्च करना टॉपिक मैंने डाल दिया है इस वीडियो को वापस एक बार रिविजिट जरूर कर लेना आपको चैनल पे मिल जाएगी प्लेलिस्ट में उसी में अपलोड करूंगा इसको ठीक है नाउ आई एम ओपन टू योर डाउट वी हैव सम टाइम लेफ्ट किसी के मन में कोई भी सवाल है प्लीज आस्क मी वो मैं डेली का मेरा प्रैक्टिस है एक एक्स्ट्रा लेक्चर लग गया आज हमारा क्योंकि हमारा बीच में छूट गया था डिस्कशन तो पार्ट टू करके इसको सेव कर दूंगा 2 अप्रैल जीडी पार्ट टू ठीक है शुरू वाले में मैंने फिटनेस के बारे में बात करी थी उसको फिटनेस का टॉपिक दे देंगे ठीक है तो किसी के मन में कोई सवाल है तो यहाँ पे तुम लोग पूछ सकते हो किसी और बच्चे का भी हो सकता है वही सवाल है तो उसको फायदा हो जाएगा रक्षित बोल रहा है कि सर एक सेकेंड किसी बच्चे का मुझे यहाँ पे आया है एक सेकेंड हाँ किसी बच्चे का कोई सवाल आया था अभी आई मिस्ड इट
आई स्पीक वेरी फास्ट, नहीं नहीं ठीक बोल रहा था यार, इट वॉज गुड, वही होना चाहिए एक्चुअल पेस, वही होना चाहिए, ठीक था, इट वॉज गुड। किसी का कोई सवाल है जो भी बच्चे पहली बार इस कन्वर्सेशन सर में? कैन आई? हाँ यस यस सर। सर मैं कह रहा था सर कि जैसे जीडी है बट बाय द टाइम हमको ये समझ में आ जाता है ना कि सर कि वो सामने वाला जो ओपोनेंट है वो लड़ने के मोड में बोल रहा है या फिर एज अ कॉमन डिस्कशन के मोड में बोल रहा है। सो सर हमारा अपना क्या पेस मेंटेन करके चलना है वो मुझे जानना था सर, क्योंकि यार लड़ना सर तो, आपको भी हाँ हाँ बोल बोल, ऑब्वियसली सर, क्योंकि फिर एक टाइम बाद ये समझ ही आ जाता है ना कि जो बाकी पैनल में जो बैठे हैं वो लोग सब लड़ने ही बैठे हैं, सो एट द टाइम वी आर ऑल्सो रिस्पॉन्ड लाइक दैट ना। देख अपने एक्सपीरियंस से बताऊं, स्टेज बन तो 11 बार दिया है, हमेशा मुझे जिस चीज ने हेल्प करी होती है कि मेरा कूल एंड काम एंड मेरा लिसनिंग एबिलिटी इज गुड। वहां पे क्या है ना, रिपीटर भी आते तो वो चिल्ला चीखम चिल्ली करें ना, कहीं चीखम चिल्ली से नहीं होती चीजें भाई, लॉजिकल रहना पड़ता है। अगर आपको लग रहा है कि सामने वाला बहुत तेज आवाज में बात कर रहा है, सामने वाला डोमिनेट कर रहा है, तो व्हाट यू कैन डू, यू कैन जस्ट रेज योर वॉइस, अपना पिच थोड़ा सा हाई कर लो, है ना। बहुत सारे बच्चे जिनकी वॉइस होती है सॉफ्ट पिच होती है ना, बहुत दबी दबी सी आवाज नहीं होती किसी की, वॉइस मॉड्यूलेशन तो हमारे हाथ में है ना। अगर मान लो मैं शिवम सारस्वत, अगर मैं एक ही पिच में बात करूं, माय नेम इज शिवम सारस्वत, आई एम डिफेंस एग्जाम मास्टर, आई हैव क्रिएटेड दिस चैनल फॉर दिस, माय नेम इज शिवम सारस्वत एंड आई हैव क्रिएटेड डिफेंस एग्जाम मास्टर टू हेल्प यू गाइज क्रैक योर SSB एंड योर रिटन एग्जाम्स। अंतर था ना दोनों चीजों में, एनर्जी का, पिच का, टोन का, मॉड्यूलेशन का था अंतर। यस सर, यस यस सर। दिस इज वॉट यू हैव टू डू। सामने वाला डोमिनेट करने की कोशिश कर रहा है भाई, मान ले एग्जाम्पल दे रहा हूँ, रक्षित बोल रहा था कुछ, रक्षित नहीं शांत हो रहा, रक्षित में बोल रहा है सर मैं तेज बोलता हूँ क्या, मैंने कहा नहीं तू ठीक बोल रहा है, रक्षित बोल रहा है रक्षित नहीं शांत हो रहा। अब मोहित को पता है यार ये खा जाएगा टाइम, जीडी खत्म हो जाएगा, मैं साला पार्टिसिपेट नहीं कर पाऊंगा, क्या फायदा हुआ। मैं बोलूंगा ओके आई वुड लाइक टू एड अ पॉइंट टू द पॉइंट ऑफ लास्ट चेस नंबर, बेस लाइन से, मैंने बेस लाइन वाली बात पुराने ग्रुप डिस्कशन के क्लासेस में बताई है, देख लेना पुराने लेक्चर्स को, देखना बहुत काम की चीजें हैं उसमें। फ्रेंड्स आई वुड लाइक टू एड अ पॉइंट टू द फॉर्मर स्पीकर, जब तक वो भसड़ मचा रहा है मेरी बेस लाइन चल रही है, मेन मुद्दे की बात पे आऊंगा, सारी जनता शांत, थोड़ा सा तो दिखाना पड़ेगा, पर वहां पे लॉजिकल, आप सामने वाले की इज्जत कर रहे हो, ऐसा नहीं कि आप उसकी बात काट दोगे। लड़ना नहीं है, लॉजिकल बनना है, लॉजिकली स्पीक, है ना। लड़ाई, अब मैंने तो ऐसा भी यस होता है अपने जीवन में, एक लड़का बोल रहा है खड़े होकर सीट पे, भाई बैठ जा, अरे भाई तू बोलने दे, बोल नहीं दे रहा तू यार, बैठ जा यार भाई, ऐसा करो, ऐसा भी करा है लड़कों ने तो, वो स्क्रीन आउट हो जाते हैं फिर, ये सब नहीं करना है वहां पे जाके, लड़ाई वड़ाई नहीं करनी है। अगर आप बोल रहे हो, अच्छा बोलने की कला आपके अंदर है, भगवान ने सबको टैलेंट दिया, बीटेक वाले बच्चे हो सब, पढ़े लिखे लोगों, समझ रहे हो ना, कम्युनिकेशन में मेरे को नहीं लगता किसी को दिक्कत होगी, जिसको दिक्कत है वो काम करेगा, हो जाएगा अच्छा। तो लॉजिकली बेस लाइन से स्टार्ट करना है, आपको लग रहा है कि सामने वाला ज्यादा तेज बोल रहा है या ऐसे बोल रहा है कि बोलने नहीं देगा किसी को, तो अपना पिच बढ़ा दो, थोड़ा सा पिच बढ़ा दो, टोन बढ़ा दो, यू शुड नॉट साउंड बट सू, यू शुड नॉट साउंड रूड, सामने वाले का पूरा इज्जत करना है, सॉरी, समझ गए, वो तरीका है उसको टैकल करने का। यस सर, तो तू जब बोलेगा ना थोड़ी सी तेज आवाज कर लेगा, हालांकि ऐसा नहीं कि तू तेजी आवाज में बोलेगा, थोड़ी सी तेज आवाज कर ले, एक लाइन तेज बोल दे, फिर समझ जाएगा सामने वाला कि हाँ भाई इसको बोलना है, अब शांत रहो, क्योंकि उसको भी इतनी म्यूचुअल रिस्पेक्ट हो जाती है ना आदमी की कि यार आई एम स्पीकिंग एंड देन समवन एल्स आल्सो वांट टू स्पीक, देन वो शांत हो जाता है बंदा उतनी देर में, है ना, इट्स अ म्यूचुअल थिंग। इसलिए कहता हूँ दोस्ती करा करो, वहां जाके लोगों से, लड़कों से दोस्ती करोगे ना तो बढ़िया ग्रुप मिलता है, मेरे को तो अच्छे ग्रुप्स मिले, हमें कभी ऐसे भसड़ वाला एक बार मिला था बस, बढ़िया लड़के मिलते हैं यार, कोई दिक्कत नहीं है, सब बीटेक वाले होते हैं, यू कैन जेल अप इजीली। अभी रिसेंटली मैंने एक गाड़ी खरीदी नई सेकंड हैंड, उसको मैं कैरावेन बना रहा हूँ, मेरे SSB के दोस्त आए हेल्प करने के लिए, मैंने कहा यार पीछे का, 2 सीटों के पीछे के 4 सीटें हो रहे हैं, ड्राइवर ली थी, और ऐसे ऐसे प्लान है इसमें घूमने जाए करेंगे सब, बेड बना रहा हूँ पीछे, बताओ क्या किया जाए। तो वो SSB के लड़के जो टेक SSB में मेरे साथ थे ना बीटेक वाले, कोई बुलेट खोल रहा होता था उस टाइम पे, मतलब अलग अलग शौक होते हैं ना लोगों के, वो कह रहा भाई एक काम करते हैं स्टील वाले को पकड़ते हैं किसी को, स्टील वाले से ना फ्रेम बनवाएंगे, लैडर फ्रेम, उस पर गद्दे बिछाएंगे, बढ़िया सेटअप बनेगा। हाँ यार बात तो सही है, फिर हमने वो इम्प्लीमेंट किया ना, अभी मैंने कल फोटो डाले थे ग्रुप पे, देखा होगा तुम लोगों ने, हमने वो चीज की। तो वही है कि आप जब दोस्ती करते हो ना लोगों से, पीपल फील लेस अफ्रेड ऑफ यू, तुम SSB जा रहे हो, साइकोलॉजिकल चीजें हैं यार, पढ़ा करो साइकोलॉजी, बहुत अच्छी चीज है, तुम जा रहे हो SSB में, तुम भाई वहां पे ग्रुप से अलग अलग कटे कटे रह रहे हो, है ना, आप कटे कटे रह रहे हो, आप किसी से बात नहीं करते, तुम SSB में गए, तुम अपने नोट्स, तुमने कोचिंग करी कहीं, तुम उन नोट्स की रिविजन मार रहे हो SSB में, तुम किसी से बात नहीं कर रहे,
है ना भाई, वो लड़के भी तो ऑब्जर्व कर रहे हैं कि ये तो भाई अलग ही आदमी है, ये इससे खतरा है अपने को। और तुम एकदम चिल्ड आउट हो, तुम सबसे जेलप भी हो रहे हो, बात भी कर रहे हो, तो यू मेक फ्रेंड्स देयर यार, एंजॉय करना है एसएसबी को। हाँ दाजी, यस ये सर स्टार्टिंग में जो मैं इंट्रोडक्शन दिया था वो शायद नई ये हुआ होगा, मेरा नेटवर्क इशू हुआ था सर आई थिंक। हाँ, मैं समझ गया था तेरी तरफ से थोड़ा सा हाँ बट इशू सर था बाकी कैसा था ये तेरा। अच्छा इम्प्रूवमेंट क्या करना? थोड़ा नेटवर्क इशू थोड़ा फिक्स कर ले अपना, बाकी तो ठीक ही था। यू आर डूइंग गुड यार, हो जाएगा तू सेलेक्ट। ठीक है, तो यस बच्चों छोटी छोटी सी चीजें यार, ऐसे ग्रुप डायनेमिक्स और ये सब, तुम बड़े बच्चों समझदार हो, तुमको इस चीज पे मैं बाधा ज्ञान तो नहीं दूंगा, बट तुम समझ रहे हो ना कि बी अ गुड मैन, गेटिंग माई पॉइंट, बी अ गुड मैन, हैव सम म्यूचुअल रिस्पेक्ट फॉर द पर्सन हु इज जस्ट योर पियर और सिटिंग बिसाइड्स यू, सिटिंग इन फ्रंट ऑफ यू, दाएं बाएं जो बच्चे बैठे हैं, है ना। एसएसबी में हम, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि हम अपनी गलती से नहीं होते कभी भी। जितने भी एसएसबी मैंने दिया, मैं रिजेक्ट हुआ, मेरे को बाद में आके पता लगा गलती मेरी थी। दे गिव यू इक्वल चांस, ऊपर नीचे कुछ नहीं होता। अगर यहाँ पे 15 बच्चे हैं और 15 के 15 जाएंगे ना, और 15 के 15 डिजर्विंग होंगे, 15 के 15 में वो बात होगी, 15 सेलेक्ट हो जाएंगे। वहां पे आपका किसी से कंपटीशन नहीं है, आप अपने हक का ही करोगे, आपका हक कोई ले नहीं सकता। वो ब्यूटी है उस चीज की, क्लास में एंट्री है, सबको बराबर का मौका मिलता है, कोई यूज करता है कोई नहीं करता, सारी तकलीफ ये है। ठीक है, एक लड़का था, आई डोंट नो, वो अभी यहाँ पे है नहीं, वो कहता था कि सर मुझे कमांड टास्क में कोई ना बुलाता नहीं है एज अ सबऑर्डिनेट। कोई था तुम में से, कोई है क्या? तो मैंने उसको बोला था कि भाई अपने ग्रुप डायनेमिक्स पे काम कर, कोई नहीं बुलाता, यानी कि तू बहुत ज्यादा सेल्फिश नेचर कहीं ना कहीं दिखा रहा होगा, इसलिए लोगों को लगता होगा कि भाई इसको छोड़ो। अंकित तू था क्या? अंकित? यस सर, मैं ही था। हाँ अंकित ही था, मेरे को याद है, देख लो मैं भूलता नहीं कुछ भी चीजें। आप वहां पे खुशी खुशी जाओ यार। और एक तुम लोगों ने बहुत, एक मूवी है ना, कौन सी, नाम नहीं याद आ रहा, कहते हैं ना सफर खूबसूरत है मंजिल से भी, मंजिल है रिकमेंडेशन, सफर है तैयारी। तो सफर को एंजॉय करना है, वहां जाके भी एंजॉय करना है। भाई मैं तो नौकरी करता था, मेरे लिए एसएसबी मतलब एक हफ्ते की छुट्टी, मजा आ जाता था भाई पूरा फुल। अभी किसी दोस्त ने, मेरे एसएसबी में वाले बंदे ने, वो लीड है ईमिया का, एशिया पैसिफिक का लीड है वो किसी कंपनी के अंदर, बहुत सीनियर पोजीशन पे, वो बोला भाई तुझे याद है 5 साल पहले हम एसएसबी में मिले थे, मैं कॉन्फ्रेंस आउट हो गया था, हुआ तो वो भी कॉन्फ्रेंस आउट था, मैं पहली बार फ्लाइट से वापस आ रहा था, 2019 की बात है। उसने बेचारे ने मेरी शक्ल देख के, दुखी था मैं, अपनी विंडो सीट मुझे दे दी, यार कोई बात नहीं तू इधर उधर आके बैठ। दैट इज हाउ यू मेक फ्रेंड्स, एंड अभी तक वी आर गुड फ्रेंड्स, दोस्त बनेंगे, कुछ नहीं होगा, रिजेक्ट हो जाओगे तो क्या होगा, व्हाट वुड बी द वर्स्ट थिंग दैट कैन हैपन, रिजेक्ट हो जाएगा दोबारा चले जाना, पर सीख के आओगे, वो नौबत नहीं आएगी अगर अच्छे से तैयारी करोगे तो, पर चेहरे की खुशी नहीं जानी चाहिए, खुशी खुशी तैयारी करो यार, सेलेक्ट हो जाओगे। सब सबके पास मौका पूरा है, हर बच्चा डिजर्व करता है, हर बच्चे के अंदर चीजें होती हैं, हर बच्चे के अंदर वैल्यूज होती हैं। और जो किताब मैंने आप लोगों को बताई ना, इसने दादी ने लिंक भेजा है, इस किताब को पढ़ना जरूर, आई एम नॉट एंडोर्सिंग दिस, ठीक है, बट दिस इज एक्चुअली अ गुड बुक, है ना। हर बच्चे के अंदर होता है, किसी के अंदर मात्रा कम होती है, किसी के अंदर ज्यादा होती है, वही चीज़ सब कोई सेलेक्ट हो सकता है। एनडीए के बैच में मैंने 19 19 लड़के रिकमेंड होते हुए देखे एक बैच में, भाई 19 तुम अंदाजा लगा रहे हो, 19 बहुत होता है नंबर पैरेलल में, हमारे सीडीएस के पैरेलल में एनडीए के लड़के आ रखे होते, छोटे बच्चे, उनका चल रहा होता था एसएसबी, रिकमेंड हो रहे हैं, भाई रुक नहीं रहा उनका नंबर, 5 हुए 6 हुए, हम सुन रहे हैं, हम देख रहे हैं, 5 हुए 6 हुए हम लोग बाहर से देख रहे थे, और 8 हुए 10 हुए 12 14, हम कह रहे भाई क्या हो गया, ये सारे आउट है लग रहा है, जो बचे हैं ना उनको उनको बोलेंगे कि तुम सेलेक्टेड हो तुम जाओ, फिर पता लगा 5 लड़के बचे थे, 5 को बोला तुम जाओ, तुम सारे आ जाओ, डॉक्यूमेंट वेरीफाई करो और मेडिकल के लिए रेडी हो जाओ, मतलब बोर्ड सेलेक्ट करने के लिए बैठा हुआ है। तो अपनी गलती से रिजेक्ट होते हो, अहम ब्रह्मास्मि वाला दिमाग से निकाल देना कि अहम ब्रह्मास्मि, मुझे सब आता है, कोई भी असेसर से ज्यादा होशियार तो होगा नहीं, अहम ब्रह्मास्मि नहीं आना चाहिए, मुझे सब आता है, मेरे को आज की डेट में भी बहुत सारी चीजें नहीं आती, मैं आज भी सीखता हूँ, आई स्टिल गो टू माई सीनियर्स, आई स्टिल गो टू यूट्यूब एंड सर्च फॉर द थिंग्स एंड आई रीड बुक्स, कि तुमको सब कुछ नहीं आता, कभी नहीं आएगा तुमको सब कुछ, तुम इम्परफेक्ट हो और रहोगे और तुम सीखोगे चीजें रोज, ठीक है। और जैसे कि रक्षित का डाउट है कि सर के पर्टिकुलर ब्रांच को, भाई किसी को कोई एडवांटेज नहीं मिलता,
दे आर टू असेस यू कि वेदर यू आर अ राइट फिट टू बिकम एन ऑफिसर. क्या आपका वो पर्टिकुलर माइंडसेट है, आपके अंदर वो क्वालिटीज हैं जिससे कि आप लीड कर लो लोगों को, चीजों को संभाल लो, बस. किसी का कोई एडवांटेज नहीं है, इक्वल वेटेज दिया जाता है हर चीज को, हर ब्रांच को. तू CDS में भी जाएगा तो भी यही कहानी मिलेगी, FCAT में जाएगा तो भी यही कहानी है, तू SSC टेक, TGC, नेवी टेक, कहीं पे भी जाएगा सब में यही कहानी है. हाँ, फौज के हिसाब से जैसे आर्मी के थोड़े से स्टैंडर्ड, थोड़े से कंपेरेटिवली बोलूंगा कि हाँ थोड़े से लीनियंट है. नेवी इज वेरी हाई. नेवी में तो भाई बीटेक वाले ही हैं, मेनली जनता इज इंजीनियरिंग वाली, और वो एकेडमिक्स को बहुत ज्यादा और नॉलेज को बहुत ज्यादा प्रेफरेंस देते हैं, क्योंकि वहां पे खतरा बहुत है. खतरा इन द सेंस कि कटिंग एज टेक्नोलॉजी है, जो तुम बाहर टेक देख रहे हो वो 10 साल पहले फौज यूज करती थी. सो वो सारी चीजें हैं यार, उस चीज पे काम करोगे आप, हो जाओगे सेलेक्ट. और किसी का कोई डाउट है? एनी वन ऑफ यू वॉन्ट टू आस्क मी एनीथिंग, प्लीज आस्क मी. बताओ, कोई सवाल है किसी भी तरीके का, हो सकता है छोटा सा डाउट, हो सकता है ये डाउट तुम्हारा वहां पे आ जाए और प्रॉब्लम आ जाए. सर कैन आई यस यस प्लीज. सर, वो जैसे वो डेट चूज करने के लिए आया था ना, तो उसमें पोर्टल में, तो फिर मैं मेरे पास मतलब जैसे मेरे पास नोटिफिकेशन नहीं आया और मैं मतलब चेक नहीं कर रहा था, तो डेट चूज करने का तो आया था, तो शायद वो चला गया होगा, फिर मैं चूज नहीं कर पाया था, फिर उन्होंने सेल्फ ही डेट मेरे को दे दी और उसके बाद मेल कर दिया था। उसके बाद तो सर कुछ प्रॉब्लम तो नहीं आएगा ना? नहीं, कोई दिक्कत नहीं है. तो तुम्हारे पास डेट सेलेक्ट होके आ गई ना उनकी बोर्ड की तरफ से अपने आप ऑटोमेटिक, हाँ हाँ आप हाँ ट्वेंटी फाइव टू 29। उसी डेट पे जा, और मैं बोलूंगा तैयारी करके जा. तो तैयारी करनी कैसे है? तो यस सारे सर। मेरे पास सारी डिटेल है, मैंने भेज रखी है सब. तुम सब मेरे से जुड़े हुए, हाँ मेरा सर। नंबर है, अगर आपकी व्हाट्सएप पे भी बात हुई है तो तुम्हारे पास डेटा पूरा होगा कि कैसे करना है. ठीक है, तो दुनियादारी सब बंद कर दो इस टाइम पे. तुम्हारे दिमाग में सबसे टॉप, यार देखो सिंपल सी बात है, तुमको ये समझना पड़ेगा, इट्स अ क्लास 1 एंट्री बेटा. 1 साल की एंटीडोट सीनियोरिटी मिल रही है, 1 साल में लेफ्टिनेंट से कैप्टन बन जाओगे, और क्या चाहिए जीवन में? 22, 23, 24 साल की एज में अफसर बन रहे हो, क्लास 1, भारत सरकार के, क्या चाहिए और? पढ़ लो यार, थोड़ा सा सीरियस हो जाओ, है ना. ये डेट, मेडिकल, ये डॉक्यूमेंटेशन मैं शॉर्ट रखूंगा, उन चीजों की वीडियो बना बना के दे दूंगा, शॉर्ट है तुम्हारा वो, दैट इज नॉट अ प्रॉब्लम. यू प्लीज फोकस अपॉन द प्रिपरेशन, साइक टेस्ट की तैयारी करो, राइटिंग पे काम करो, स्पीड बढ़ाओ अपनी, ठीक है, इंटरव्यू की प्रैक्टिस करो, बाकी सारी वीडियोस देखो मेरी. सर जो आपने YouTube लिंक दी थी जो 30 वीडियोस की, उसी से मतलब उसी से पूरा कवर हो जाएगा ना? उसे एक ओवरव्यू मिलेगा, उसे पूरा कवर नहीं होगा, उसे एक ओवरव्यू मिलेगा कि कैसे करना है. अगर तेरे को सिस्टमेटिकली तैयारी करनी है वो भी वीडियो भेजिएगी, वो पेड बैच है हमारा, ठीक है, उसमें दाजी ऑलरेडी कर रहा है तैयारी, ठीक है, और भी बच्चे हैं उसमें, बहुत सारे बच्चों के पेरेंट्स तक मुझे कॉल करते हैं, सर इसका करवा दो पास, तो मैं कर देता हूँ उनको इनरोल, आ जाओ करो भाई तैयारी, लगे पड़े हैं बच्चे भाई, बहुत सीरियसली करते हैं बच्चे. तुम लोग हल्के में ले रहे हो ना, जो वायरल मेरिट में आते हैं ना लड़के लड़कियां, ओ भाई नेक्स्ट लेवल होते हैं लोग, वो बहुत सिस्टम से तैयारी करते हैं, वो हर एक चीज की तैयारी करते हैं, चाहे वो उनकी बीटेक के बेसिक क्वेश्चंस हो, चाहे साइकोलॉजी हो, चाहे उनका इंटरव्यू हो या GT हो, वो हर चीज की तैयारी करते हैं, एक एक चीज को पकड़ पकड़ के मारते हैं, ठीक है, वो होती है तैयारी का लेवल. तुम्हारे पास मौका है, रिसोर्सेज है, अपॉर्चुनिटी है, करना है नहीं करना तुम्हारे को डिसाइड करना है. नंबर सबके पास है मेरा, पर्सनली बात करना चाहते हो मैसेज डाल देना, भैया मुझे अकेले में बात करनी है. जो बच्चे यूट्यूब पे भी इसको बाद में देखेंगे, अगर तुम पर्सनली बात करना चाहते हो, दुख तकलीफ है और करना चाहते हो, मैसेज डाल देना. थोड़ा सा समय लगेगा मुझे रीच आउट करने, बिकॉज आई गॉट लॉट ऑफ क्वेरीज, और पर मैं कर लूंगा कनेक्ट कहीं ना कहीं से, कभी ना कभी, जल्दी से जल्दी, 24 आवर के अंदर आई कनेक्ट, भले 1 मिनट का कॉल करूं बट कर लूंगा मैं, इतना वादा है, ठीक है. तो तैयारी करो, मेहनत करो, हो जाओगे सेलेक्ट, हो जाएगा सिलेक्शन, जो मैंने दिए हैं चीजें उनसे भी हो जाएगा, उसमें आपको देखना पड़ेगा, आपको दिल जान डाल के तैयारी करनी पड़ेगी, उससे भी हो जाएगा, पर होगा जरूर, ठीक है, वो है, शॉर्ट शॉर्ट होना है तो उसका भी तरीका दे रखा है मैंने तो, ठीक है. सो वो है भाई, चलो फिर आज का यहीं तक रखते हैं, दो दो मीटिंग्स हो गई, ओवर हो गया मेरा तो, ओवर टाइम कर दिया मैंने, एनी आउ, चलो इट वॉज अ गुड कन्वर्सेशन गाइस, एंड दो रिकॉर्डिंग हमने की है, ये सारा सेशन इज वॉज रिकॉर्डेड, एंड चैनल पे नए आएंगे जो भी बच्चे बाद में इसको देखेंगे, सब्सक्राइब कर लेना,
कोई दुख तकलीफ होगी, डिस्क्रिप्शन में भाई का नंबर मिल जाता है आपको, वहां से मेरे को रीच आउट कर लेना। उसी के नीचे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है अपने एसएसबी वाले का, वहीं से ग्रुप ज्वाइन कर लेना, नहीं तो मेरे को मैसेज करोगे तो मैं बता ही दूंगा। चलो जय हिंद, एंड मिलते हैं आपसे कल शाम को, ठीक है? सर, जय हिंद सर। जय हिंद बच्चों, जय हिंद।